हेलो गाइस, उम्मीद है यार सभी ठीक होंगे। हो तो ज़िद्दी है यार। मैं ना आज बात करूंगा इस लोकल रंडी माँ के बच्चे के बारे में जिसका नाम है दानिश। ठीक है ना, इसको काशिफ अपनी लैंग्वेज में बुलाता रहता है नेपाली डॉग। ठीक है, दानिश नेपाली डॉग। तो इनकी माँ को लन मारूं, इनके साथ ना काशिफ की कोई नॉन चल रही थी। ठीक है, तो इन्होंने मेरा खाम खा में नाम बीच में डाल दिया। मैंने इनको हालांकि 2-3 बार मना किया कि भाई मेरा नाम नहीं डालो। ठीक है, मैं किसी के फड्डे में नहीं आता, मैं वैसे भी जीसी लेफ्ट कर जाऊंगा। ठीक है, इन्होंने फिर भी जो है ना एनपी में भी मेरा नाम डाल दिया ज़बरदस्ती, ये वो। ठीक है, तो मैं तो इस रंडी के बच्चे को जानता तक नहीं हूँ। एफबी पे मैं जो है ना इसको 2026 में देख रहा हूँ। ठीक है ना, उसके बाद हमारी इसके साथ नाम भी हुई थी, हम लूज़ हो गए थे। ठीक है, वो मुनीब एक्सरे ज़िद्दी चली थी। ठीक है ना, थोड़ा सा सर्वर प्रॉब्लम आ गया था, हमने इसको बताया भी था। ठीक है, तो हमने एक्सेप्ट भी की थी। और इसको जो है ना आज से तकरीबन 14 दिन हो गए हैं, इनकी एक नॉन चल रही थी। ठीक है, तो उसमें आज जो है ना ये रंडी का बच्चा चुदा है और बहुत ही बुरी तरह चुदा है, माफ़िया मांग के चुदा है और जो है ना अबू वगैरह बोल के चुदा है। ठीक है, ये बात मैं आपको पहले कंफर्म कर देता हूँ। दूसरा, अब ये रंडी रोना कर रहे हैं, आरआर कर रहे हैं कि नंबर हम पाकिस्तानी यूज़ नहीं करते। ठीक है, हम ये नहीं रन करते, हम वो नहीं करते। इन्होंने अपने नंबर से जो है ना पापा बुलवाया, हमसे माफ़िया मंगवाई हैं। ठीक है ना, फरारी फेक बनाई है, ये वो। तो मैं जो है ना इधर आप लोगों को इधर क्लियर कर देता हूँ। ठीक है, बाकी वीडियो वगैरह बनाई थी काशी ने। ठीक है ना, उसको जैसे समझ आई थी उसने बना दी। ठीक है, वही बनाता रहता है वीडियो वगैरह भी। तो ये रंडी के बच्चे जो है ना भिखारी टट्टे हैं। ठीक है, नंबर 1। तो लोगों से भी भीख ले लेके जो है ना ये फटेबाजी करते हैं। ठीक है, अबे मास्टरमाइंड गश्ती के बच्चे, तू बहन के लोड़े, तुझे जानता कौन है फेसबुक पे? माँ के लोड़े, ना तेरी कोई ज़ात है ना औकात है, तू उठ के बाप को गालियाँ देता है। ठीक है, जबकि मैं एब्यूजिंग वगैरह से काफ़ी टाइम से एग्जिट हूँ। ठीक है ना, तो इसकी माँ को लाने देता है काशी और ये रोता है अपने बाप के नाम से। ठीक है ना, जिद्दी के नाम से। तो तेरी माँ को चौदूंगा पे पागल गश्ती के बच्चे, चल तुझे मैं बताता हूँ कि वीडियो कैसे बनाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले जो है ना इसने वीडियो वगैरह में शो करवाया है क्या? चलो दिखाता हूँ, वीडियो ही आपको दिखाता हूँ। जाने लोग, आज मैं बात करूंगा वसीम रंडी की माँ के चौथ अवरी। अबे तोतले गश्ती के बच्चे, पहले बोलना सीख ले। तेरी माँ को उड़ते हुए लन लेने का ज्यादा शौक होता है ना, तेरी माँ का पुद्दा ब्लास्ट करूंगा मैं इधर वीडियो में ही। ठीक है ना, बहन के लोड़े, चूपे लगा लगा के तेरे जबान से लगती है बहन चो। तुझे बोला तो सही से जाता नहीं। बहन के लोड़े, पहले जाके किसी कहीं से जो ना अपनी लैंग्वेज ठीक करवा। रंडी के बच्चे, चूपे लगा लगा के लोगों के बहन के लोड़े तू सर्वर बाय करता है। तेरी माँ का भोसड़ा मारूं और हवाबाजी करता है तू बाप लोगों के सामने। ये क्या बोलते हैं, कासिम रंडी और आदिल। तो इसका दिल एकदम आज जाहिल होने वाली है, एकदम गंदी छूटने वाली है। तो सबसे पहले जाने लोग हमारा एक पोस्ट लगाया है। ठीक है, हमारा नॉन चल रहा है कासिम PS और हम लोग का नॉन चल रहा है। तो इसका दीदी 15 डेज लगभग चल रहा है। तो कासिम रंडी तो ये जो है ना पहले ऐसे ही पोस्टिंग वगैरह दिखाता है, हमारी वीडियो शो करवाता है। हमारी वीडियो में शो करवाता है कि इन्होंने जो है ना अपने ही नंबर से जो है ना पप्पा वगैरह बुलवाया, माफिया मंगवाई हैं। ठीक है, तो सबसे पहले इसको जो है ना मैं इधर एक्सपोज करता हूँ। ठीक है, 2 दिन हो गए हैं ये नंबर जो है ना रन है। हसीब रंडी का बच्चा हमारा पुराना हेटर है। ठीक है, उस गश्ती के बच्चे ने जो है ना इधर आके इससे एडिंग ली है। ठीक है, इसे व्हाट्सअप पे। ठीक है, और भीख पे सर्वर लगा के बैठ गया गश्ती का बच्चा। ठीक है ना, अब आगे जैसे ये चुदे हैं वो मैं आपको बताऊंगा तो आप भी इन पे हंसेंगे। ठीक है, बकायदा मैं आपको ये खुद की वीडियो में ही खुद को एक्सपोज कर देता है कि हाँ भी मेरे पास वो इस तरह आया है। ठीक है, वो मेरे साथ कॉल पे भी आया है, मैंने उसको जो है ना उसका नंबर खुद ही ऐड किया। अब कुत्ती के बच्चे, जब तो खुद ऐड कर रहा है, खुद उसका नंबर ऐड कर रहा है, उसको जो है ना एनपी वगैरह बोल रहा है कि हाँ भी ये एनपी लगा दे, तेरी माँ को लन मारूं। वो मैं थोड़ी हूँ कि जो तुझसे पूछ रहा हूँ कि हाँ भाई कौन सी एनपी लगानी है। ठीक है, कैसे करना है, क्या करना है, क्या नहीं करना। मैं तेरे से, हमें क्या ज़रूरत पड़ी हुई है कि हम तेरे पास आए? हमारा तो सर्वर चल रहा है नॉन स्टॉप, हमारे लोडर घूम रहे हैं। ठीक है, कुत्ती के बच्चे भीख तू उल्टा लेता है। ठीक है ना, एक तो भीख ले रहा है, तो उससे नंबर लगवा रहा है। ठीक है, और दूसरा ऊपर से हम पे उल्टा इल्ज़ाम लगा रहा है कि हाँ भाई इन्होंने जो ना अपना नंबर ऐड किया है। ठीक है, तेरी माँ को लन मारूं। हमने तो, हमारे जो 4-5 नंबर ऐड थे ना वही तुझे लाइफ टाइम के लिए काफ़ी थे। गश्ती के बच्चे हमारे सामने तो नंबर्स की आवाबाजी ना कर। ठीक है ना, मैं इधर चाहूँ मैं आज के आज जो है ना 100 नंबर इधर 100 व्हाट्सअप बना के बैठ जाऊँ। ठीक है ना, तेरे बाप में इतना दम है अभी भी। बेशक हम जो है ना काफ़ी देर से फटेबाजी से एग्जिट हो चुके हैं। ठीक है, ये हवाबाजियाँ किसी और के सामने जाके चौथ ना, मैं तेरे जैसे रंडी के बच्चे जो ना रात चलते पे जो है ना चौथ मोल के परे फेंक देता हूँ। ठीक है, और दूसरा बात सुन, इधर ये जो है ना वीडियो हमारी में शो यही करवाता है कि ये खुद के नंबर से जो है ना एटीसी कर रहे हैं। तो मैं आपको जो है ना इधर दिखा देता हूँ, इस कंजरी के बच्चे ने जो है ना खुद ही नंबर वो ऐड किया है। ठीक है, उसके बाद ये भीख पे बैठने वाला कुत्ती का बच्चा है। ये देखो ऊपर देखो, मंडे मंडे को ये नंबर इसने ऐड किया है। ठीक है ना, ये आप लोग देख सकते हो।
ये आसिम पीदी का बाप दानिश, ठीक है ना। आप लोग इधर ये बिल्कुल नज़र आ रहा है, ठीक है ना, क्लियर। ये मंडे का नंबर ऐड किया हुआ है, तो और आज दिन क्या है, आज जो है ना जुमेरात है, ठीक है। 3 से 4 दिन हो गए। हम कोई पागल है कि जो अपने नंबर से खुद को अब्यूज़ करेंगे। तेरी माँ को लन मारूं, हम इतने गिरे हुए नहीं है, तेरी बहन की चूत फाड़ूं, ठीक है ना। जाके लेवल बना, तेरी माँ को लन मारूं, उठते हुए लन लेने के तेरी जो है ना माँ को शौक है वैसे ही गश्ती के बच्चे। और तू डॉक्टर पिल्लू के टट्टे उठा के जो हवाबाजियाँ करता है ना सर्वर की हमारे सामने, मैं तेरी माँ को ऐसा उल्टा लटका के लन मारूंगा कि बहन के लोड़े तुझे भागने की जगह नहीं मिलेगी कहीं पे फेसबुक पे, ठीक है। बड़ा तू लोडरबाज बना फिरता है। एक चैट के विन कर ली तूने बहन के लोड़े, तू पता नहीं खुद को क्या समझने लग गया है। तेरी माँ को चोदूं पकड़ के घोड़ी बना के गश्ती के बच्चे, ठीक है। तू आगे चल मेरा वीर। और ये देखो फिर ये आगे वीडियो अपनी में बोलता है कि हमारी नॉन में हमारा कोई पाकिस्तानी नंबर ही नहीं चल रहा, ठीक है। वो तेरी बहन को लन मारूं। ये जो तूने अपनी बहन बिठा रखी है, ये अनबीटेबल मिकासा, ये लड़की है, इसका नाम आयशा है, ठीक है ना। 2024 में या ये 25 में भी हमारे साथ थी, ठीक है ना, फाइट में। हम इसके अक्सर फाइट में बैठे रहते थे, मैं और अरहान, ठीक है ना। ये हमारी दोस्त है, अभी भी दोस्त है। बेशक इसका काशी लोगों के साथ फटा चल रहा है, जो भी अदील के साथ है वो इनका मैटर होगा, ठीक है ना। लेकिन इधर ये जो ना अदील और काशी के अगेंस्ट आई हुई है, ठीक है। ये देखें पाकिस्तानी नंबर चल रहा है, ठीक है। ये आगे बोल रहा है कि हमारा तो कोई पाकिस्तानी नंबर ही नहीं चल रहा। तेरी बहन को लन मारूं, तेरे पास जो बंदा हमारे अगेंस्ट आ रहा है तो उसको ऐड कर रहा है, कुत्ती के बच्चे। अगर वो अगला बंदा भीख पे हवाबाजी करेगा, ठीक है ना, भीख पे लोडर लगाएगा, तो तेरी तो माँ को लन बढ़ेगा ही बढ़ेगा। तूने क्यों ऐड किया है उसको, ठीक है। ठीक है, आज पता है उठाकर वही नंबर से वो खुद को अपने ही नंबर से पापा बुलवा रहा है। हाँ ये देखो वही बात कर रहा है, खुद को अपने ही नंबर से पापा बुलवा रहा है। तेरी बहन का कूसा पाड़ू, तू हमको एडिंग देने वाला है गश्ती के बच्चे। तू इतना अच्छा कब से हुआ कि हमको जो है ना अप्रूवल लगाने के बाद जो है ना तू हमको एडिंग देगा, हम तेरे पास आएंगे और तू हमें जो है ना एडिंग दे देगा। भाई कुत्ती के बच्चे, खुद नंबर ऐड किया है तूने अपना, ठीक है ना। एक तो भीख ले रहा है, ऊपर से जो है ना तू हवाबाजी कर रहा है कि अपने ही नंबर से। तेरी माँ को ऐसा लन मारूंगा ना बहन के लोड़े, तेरे जैसे 4-5 नेपाली डॉग तो वो ऐसे रास्ते में जाते जाते गिरा देगी बहन चोद। अजीब कोई पागल रंडी का बच्चा है तू। आगे चलो। को नाम डाला ये काशी। तो जाने को देखा, ठीक है। चलो मैं ड्राइव करता हूँ। ये हमारा जो क्या लिखा है असीम के, ये ना खुद ही मेरे में एक भी था तो लोड देता हूँ। इधर ये जो है ना हमारा नंबर शो करवा रहा है, ठीक है ना, कि ये जो है ना पाकिस्तानी नंबर है। ये हमारे पास तो पाकिस्तानी नंबर है ही नहीं। अबे कुत्ती के बच्चे, जो तेरे पास आ रहा है तो उसको भीख दे रहा है, ठीक है ना, उसको एडिंग दे रहा है, तो खुद उनसे भीख ले रहा है कि ये एनपी लगाओ, ये करो, वो करो। मास्टरमाइंड रंडी औरत के बच्चे। जब तुझे पता है कि मेरी नॉन चल रही है, ठीक है ना, मैंने किस बंदे को एडिंग देनी है, तो पागल है कोई बहन के लोड़े। तुझे खुद को पता नहीं होता कि तूने करना क्या है, ठीक है ना। तू किसी को भी एडिंग दे देता है। हसीब तो रंडी का बच्चा हमारा ओल्ड हेटर है, ठीक है ना, वो खुद भीख पे बैठा हुआ है। तेरी माँ को लन मारूं तो तेरी माँ कैसे ना चुदेगी इधर। और ये तू नंबर का डेटा भी निकलवा के देख लेना, अगर हमारे नाम पे हुआ तो हम फरारी का तुझे इधर ही विन देंगे ये चैट, ठीक है ना, आज के आज ही गश्ती के बच्चे। और दूसरा, खुद बहन का लोड़ा भिखारी है, ठीक है ना, लोगों के नंबर ऐड कर रहा है कि हमारी स्पीड इससे कवर नहीं हो रही गश्ती के बच्चे। तू अगर तुझसे स्पीड कवर नहीं हो रही तो हमें बता देना, हमें एडिंग दे दे 1-2 नंबर और कि हम तेरी साइड से लोडर डाल देते हैं। मादर चो तो लोगों से भीख मांग रहा है, तेरी बहन को चोदूं उल्टी लड़का के। एक तो भीख मांगता है, ऊपर से जब चुदता है तो कहता है कि हमारा नंबर नहीं है, ठीक है ना। बेटा ऐसे तो काम नहीं चलेगा। दानिश दौड़ के और ऊपर से आके अपने बाप को अब्यूज करता है, ठीक है ना। तुझे फर्स्ट डे से मैंने मना किया था कि मेरा नाम नहीं डालो, ठीक है ना। इज्जत से तुम लोगों को प्यार से समझाया था, लेकिन तुम लोगों ने अपनी माँ का भोसड़ा पेश किया ही है, ठीक है। अब इधर चुदो तुम्हारी माँ को लन मारूं। खुद के नंबर से मानो तो मेरे के लिए उठाकर चलाते हैं। और यही आर कर है पूरी वीडियो में। इस बंदे ने, मैंने इसकी वीडियो देखी है पूरे तकरीबन कोई है कोई 7-8 मिनट की, ठीक है ना। यही आर कर रहा है गश्ती का बच्चा। इसके पास और कोई वैलिड कोई जवाब ही नहीं है कि ये जो ना हमारी वीडियो को एक्सपोज कर सके, ठीक है। यही बोल रहा है कि इन्होंने अपने नंबर से पप्पा बुलवाया, अपने नंबर से पप्पा बुलवाया। अबे गश्ती का बच्चे तो नंबर का डेटा निकलवा, ठीक है। अगर हमारे नाम पे हुई सिम वगैरह या हमारे किसी भी फैमिली मेम्बर के नाम पे हो, या हम तुझे इसका विन देंगे, ठीक है, इस चैट का। और दूसरी बात है, जो तेरे पास आया है ना ये हसीब गश्ती का बच्चा, ये हमारा पुराना हेटर है, ठीक है ना। इसके साथ हमारी पहले भी नॉन चल चुकी हैं। तेरी माँ को लन मारूं, वो भी उखड़ी कुल्हाड़ी की तरह, ठीक है। और ये तो जिनसे भीख ले रहा था ना, तो बेटा ज़रा बंदा अक्ल से काम लेता है, ठीक है ना। कि अगला बंदा किसका सर्वर यूज़ करेगा, ठीक है ना, वो कहाँ से लोडर डालेगा, या तो फिर उसको तो अपना सर्वर देता, ठीक है ना। अगर तो उसका नंबर ऐड कर रहा था कि हाँ भाई मैं प्राइवेसी के लिए जो ना तो मेरा सर्वर यूज़ कर, ठीक है ना।
मुझे किसी और पे भरोसा नहीं है, ठीक है, अगर तूने एडिंग लेनी भी है तो सिंपल सी बात, ठीक है। अब कुत्ती के बच्चे तूने उसको एडिंग दी है, तुझे ये नहीं पता वो सर्वर किसका यूज़ कर रहा है, वो कहाँ से लगाएगा लोडर, हो सकता है फरारी बनवा दे, कुछ भी कर दे, ठीक है ना। तेरे जैसे पागल टट्टे को बहन के लोड़े पता नहीं फड्डेबाज किस मादर चौध ने बना दिया है, ठीक है ना, जिसको इतना भी नहीं पता, इतना सेंस ही नहीं है, ठीक है ना। तेरी बहन को लन मारूं, इधर तो जरा सब्र कर। सीधा वो सीधा मानो आसिफ और आसिफ तो उनकी माँ को जो लाए हाँ, इन्होंने जो है ना मंडे से नंबर ऐड हुआ है, मैंने बकायदा टाइम भी शो करवाया है, ठीक है ना। तो मैं इधर अपने रियल मोबाइल से जो है ना इधर हूँ, लाइव बैठा हुआ, वरना मैं अपने मोबाइल से तुम लोगों को शो करवाता, ठीक है ना, लाइव सब कुछ। तो इधर असेसमेंट दिखाया, उधर से भी मंडे का शो हो रहा है, ठीक है ना। मंडे से नंबर ऐड है, 2 से 3 दिन हो गए हैं नंबर इनका चल रहा है, ठीक है ना। अब आगे जब इनकी माँ को लन बढ़ा है तो जी हमारा तो पाकिस्तानी नंबर हम यूज़ ही नहीं कर रहे, ठीक है ना, इनका ही नंबर है, ठीक है, इन्होंने ऐड करवाया है, ये किया वो किया, तो पागल है रंडी के बच्चे, तो क्यों ऐड कर रहा है, ठीक है, तू अंधा है, तेरे पास दिमाग नहीं है, बहन के लोड़े फटेबाज टटे, खुद को फटेबाज कहता है, तेरी माँ का भोसड़ा फटेबाज का। छुद रहा हूँ तेरे दीदी को पूरा खोलिया। अच्छा आगे आओ, ये जो है ना शो करवाता है कि हाँ ये देखो, ये हसीब गश्ती का बच्चा इसके पास गया था, ठीक है ना, हमारे अगेंस्ट एडिंग लेने के लिए। ये इधर इसने नंबर भी उसका मार्क किया है, ठीक है, ये दिखा रहा है, ये देखो आप लोगों के सामने ही है, ठीक है, हसीब लिखा हुआ है, ठीक है। हेलो भाई, वो गया है इसके साथ बकायदा वो कॉल पे गया है। अगर उसकी और मेरी आवाज़ सेम है तो गश्ती के बच्चे अभी एक्सपोज कर दे आके, तेरी बहन को लन मारूं, साले नेपाली टटे। तेरा नाम सही काशिफ ने रखा हुआ है, नेपाली डॉग, तेरी बहन को चौदूं, काशिफ है पता नहीं किधर, इधर लाइव पे होता ना तो मज़ा तुझे करवाता सही तरह, वो बहन के लोड़े। तूने, एक तो मैं इन लोगों की फाइट में आता ही नहीं था, ठीक है ना। अगर इन लोगों ने मेरा नाम डाला है ना, फिर मैंने अपना एक ही नंबर जो है ना ऐड रहने दिया है वहाँ पे, एक ही नंबर रन किया है, पहले दिन से इनकी माँ के फुद्दे में जो है ना लोडर चल रहा है, वो भी 1 मिनट की स्पीड पे, ठीक है। हमारे जस्ट 5 से 8 नंबर ऐड होंगे और इनके बहन के लन्नू के जो है ना 40+ नंबर ऐड हैं, ठीक है ना। ग्रुप के एडमिन भी यही है, अप्रूवल भी ऑन किया हुआ है, ठीक है, फिर भी खुद के ग्रुप में चुदे हैं बहन चोद, और इनको हजम नहीं हो रही फरारी इनकी, ठीक है। मैं तो एग्जिट कर गया हूँ, मैं लेफ्ट ले गया हूँ ग्रुप वगैरह वो वाला, ठीक है ना। इनको बोल के मैं जो है ना जा रहा हूँ भाई, इनकी माँ को लन बढ़ गया, ठीक है। वो फिर से जो है ना वो ये जी एक्सपोज बना के आ गए टट्टी सा बहन के लोड़े गांडू। ठीक है जो अब कासिम ये है देखो, ये हसीब गश्ती का बच्चा इसके पास गया है, ठीक है ना तेरी आसिम के भाई। साथ फाइट चल रही है क्या ये जो है ना हसीब, ये मुझसे खुद से भीख लेता रहा पहले गश्ती का बच्चा, ठीक है ना। इसको एंड टू एंड चैट मैंने विन करवाई है, ठीक है। और इससे पूछना कभी अपने बाप के बारे में, ठीक है ना। इसका मैंने पूरा फैमिली डेटा भी निकाला हुआ है, तेरी बहन को लन मारूं, ठीक है ना। ये मेरा इधर फेसबुक पे सबसे बड़ा हेटर है, और मैं इसको कहूँगा जाके कि हाँ भाई तू जो है ना ऐसे ऐसे नंबर ऐड करवा, हम इनसे पापा बुलवाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, धत तेरी बहन की चूत मारूं, बहन के लोड़े। मैं आज भी इस रंडी के बच्चे को मुंह ना लगाऊं, ठीक है ना। तो आगे चल जरा, तेरी माँ को चोतूं। बोला ना तो मैं बोला हाँ चल रही है कि ध्यान से पढ़ना, बोला कॉल आ, मैं बोला रूम पहुंच के आऊँगा हाँ, अब ये जो है ना इधर अपनी खुद की भीख बहन का लोड़ा शो करवा रहा है, इसको शर्म नहीं आ रही, ठीक है ना। वो इसके पास गया है, ठीक है ना, अपनी एडिंग करवाने के लिए मेरे अगेंस्ट, और इसने एडिंग कर भी दी, ठीक है। और उसने जो इसको नंबर दिए हैं हमारे, तो वो मालूम हमारे तो ख्वाब ख्याल में भी नहीं है कि वो नंबर हैं किसके किसके नहीं हैं, ठीक है ना। मैं आपको इधर शो करवाता हूँ उसने इसको कितने नंबर दिए हमारे अगेंस्ट ऐड करने के लिए। ये कि आसिफ के माँ की कोशिश बोल रहा है माता जी वो जो है ना ये काशी से जुदा है ना सुधांशु, तो उसके यूजिंग में बैठा हुआ था हसीब और राज, ठीक है ना। ये 2-3 बंदे उसकी यूजिंग में थे, वो 7 दिन में जुदा है उससे काशी से, उनसे हजम नहीं हुई उसकी फरारी, ठीक है ना, सुधांशु की। तो वो इसलिए जो है ना ये इधर आ गए हैं, ठीक है। मिकासा को तो वैसे ही इधर चांस मिल गया इधर बैठने का 3 लोगों के अगेंस्ट, वो आ गई, चलो ठीक है, हमारी भी दोस्त है, मैं उसको अब्यूजिंग नहीं करूँगा, लेकिन उसको भी नहीं बैठना चाहिए था हमारे अगेंस्ट, ठीक है। लेकिन वो बैठ गई है। अगर मुझे इनका फेक काम करना होता ना तो मैं उसके नंबर से ही कर लेता, उसके नंबर से इनकी फरारी पहले दिन ही बना लेता। बेटा मैं तेरी माँ को लन मारूं, मैं कोई पागल नहीं हूँ तेरी तरह, ठीक है ना। अबे दिमागी मरीज रंडी के बच्चे, चुदे हुए पिले भिखारी, तेरी बहन को इधर बाजार के बीच जो है ना भगा भगा के चोदूंगा कश्ती के बच्चे। और ये टट्टी सा एक्सपोज बना के आ गया, देखो आगे देखो, ये देखो। अब वो वॉइस करेगा, इसकी वॉइस बकायदा सुनाएगा भी, आप लोग उसकी वॉइस भी देखना, मेरी भी देखना। अब ये इधर ये जो शो करवा रहा है इधर भी जो है ना मेरे नाम से रो रहा है बहन चोर, ठीक है ना। इधर भी ये कह रहा है कि आसिम, ये आसिम वो आसिम ने तेरी बहन का रेप किया था, बहन के लोड़े तेरे घर में घुस के रंडी के बच्चे, आसिम के नाम से रोता है तो बहन चोर।
इधर लाइव पे बैठा हुआ है ना, इधर सुन अब तेरी बहन की कुछ पाड़ूं इधर मैं। आगे चलो। अपने बाप से आवाज़ करेगा तो मालूम जो अबे गश्ती के बच्चे, अगर तेरी गांड में दम है ना तो इन नंबर का डेटा निकलवा के देख, ठीक है ना, किसका नंबर है, ठीक है। फिर आके बाप के सामने जो है ना इधर एक्सपोज वगैरह बनाना, दल्ली के बच्चे। तुझे तो पता ही नहीं है बहन के लोड़े वीडियो कैसे बनाते हैं, टाड़ा कर रहा है तू बहन का लोड़ा, ना तुझे बोला जा रहा है ना। और फिर बाप कुछ नहीं बोल रहा है तो आवाज़ कर रहा है बाप से चुप, ठीक है। इसका मैं मुझे वॉइस सुना देता हूँ, देखो। हवाई सुना रहा है। वाला और 524 वाला कर दो और ये वाला भी कर दो, दूसरा ये इसमें भी कर दो। अच्छा वो हसीब दल्ली का बच्चा इसको बोल रहा है कि मेरे ये 2 नंबर भी ऐड कर दो और ये वाला भी ऐड कर दो, जिससे मतलब इसने मैसेज किया हुआ है कि मैं जो है ना नॉन पे नज़र रखूँगा, ठीक है ना, हमारे अगेंस्ट। वो गश्ती का बच्चा देखो खुद वो भीख पे जी रहा है, ठीक है ना, और जिनसे भीख ले रहा है वो भी मेरे ही दोस्त हैं, ठीक है। और नंबर देखो कितने ऐड करवा रहा है, 2-3 नंबर ऐड करवा रहा है इस गश्ती के बच्चे से, पागल टट्टे से, और ये भी आगे से कर रहा है। देखो ये मेरे को आया था 3-4 नंबर ऐड करवाना, ठीक है। नंबर 4 दिया था, ठीक है। नंबर अब खुद भी बोल रहा है, खुद भी बोल रहा है कि मुझसे जो ना 4 नंबर ऐड करवा रहा है, ठीक है ना। तो मैं जो है ना एक ही नंबर ऐड किया है, ठीक। मैंने इसकी वीडियो देखी है पहले, मैं मुझे हंसी भी आ रही है और साथ में गुस्सा भी आ रहा है, ठीक है ना। एक तो बहन जो एक दूसरे से भीख ले रहे हैं, ठीक है ना, और जिनसे भीख ले रहे हैं वो भी हमारे ही बंदों से भीख ले रहे हैं। काम चेक करो इन बहन के लोड़ों के टट्टू के, ऐसे कोई अजीब पागल टट्टे हैं बहन के लोड़े। मुझे जो ना कल जब मुझे पता चला है ना, मुझे कंसोल के ऐसा सीने है कि ये जो है ना भाई आपका नेम इधर आ रहा है, NP एक जा रही है, मैंने देखी है कंसोल में, मुझे मेरे दोस्त ने बताया, ठीक है। मैंने कहा अच्छा, मुझे उसने एसेस दिया, मुझे पता चल गया कि हाँ भाई ये चैट इधर ही है, ठीक है ना। मुझे पता भी नहीं है इन्होंने एडिंग कब की है, ठीक है ना, कब नहीं की। फिर मैं जब ऊपर गया हूँ ना तकरीबन कल या परसों, तब मैंने ऊपर जाके देखा है, हाँ भी इन्होंने नंबर ऐड किया हुआ है, ठीक है ना। और ये किसने ऐड किया, मैंने सारी डिटेल देखी वहाँ पे जाके सर्च वगैरह करके, उधर मैं मैसेजेस का नाम इन्होंने लिखे हुए थे ना, तो मैंने हेटर नेम वगैरह उधर से सर्चिंग में डाला है, मैंने उधर से जाके उस नंबर का जो है ना देखा है कब ऐड हुआ है, ठीक है। और उसके बाद उसकी रनिंग भी देखी है, तो फिर इनकी माँ को लन दिया गया उधर से, ठीक है ना। तो अब ये बोल रहे हैं कि हाँ भाई इनका ही नंबर है, ठीक है, और इन्होंने ही पप्पा वगैरह बुलवाया, हमसे माफ़ियाँ मंगवाई हैं और फरारी बनाई है। तो बेटा हमें जो है ना फुल प्रूफ चाहिए इसका, ठीक है ना। ये रंडी रोना नहीं चाहिए, ये तो तुम यही बक बक कर रहे हो कि हाँ भाई इनका ही नंबर है, ठीक है ना, इन्होंने ही लोडर डाला है, इन्होंने ही पप्पा बुलवाया है, ये कर दिया वो कर दिया। तो भाई तुम्हारे कहने से कुछ नहीं होता, इसको प्रूफ करो, अगर हमारा नंबर है तो हमने लोडर वगैरह डाला है, ठीक है ना। कुछ कुछ कोई काम की चीज़ दो जिसको बंदे को एक्सपोज करने में भी मज़ा आए, ठीक है ना। बहन के लोडो जाहिल से ऐसी वीडियो बना के ले आए हो टट्टी सी। मार दिया, ठीक है। बोला 2 नंबर ऐड करो, मैं बोला एक ही नंबर ऐड करूँगा, ठीक है। यहाँ पे देखो, हाँ, मैं बोला एक ही नंबर ऐड करूंगा, तो कंजरी के बच्चे ऐडिंग तो तू अपनी साइड से कर रहा है, ठीक है ना। अब हेटर को तू ऐड करने वाला तो है नहीं, ठीक है ना। अब हेटर का नंबर तू अपने ऐड करेगा अपने ही अगेंस्ट, वो भी एक तो तूने अप्रूवल लगा रखा है, ठीक है, ऊपर से तू हेटर का नंबर ऐड कर रहा है, वो भी तू जो है ना अपनी साइड अपने ही अगेंस्ट ऐड करेगा। कैसा कोई पागल टट्टा है तू बहन के लोड़े, हमको पागल समझता है, तेरी बहन को उल्टी लटका के चोदूं मैं इधर चौराहे में, बहन चोद। अजीब कुछ बहन का लोड़ा, शक्ल से तो गांडू ही है ये, जो दिमाग से भी पैदल है तू बहन के लोड़े। ऊपर जाके चिपका दो ना और बोलना आवाज़ खूब करे, हाँ और इसके एक्सपोज बना के देना, तेरी माँ की इतना लंगा करके चोदूंगा सिमरन से, तेरी बहन के। ये देखो कह रहा है इसका एक्सपोज बना के देना। भाई कुत्ती के बच्चे वीडियो में तो अपनी को खुद को एक्सपोज कर रहा है, ठीक है। तेरा एक्सपोज बनाने की ज़रूरत ही नहीं थी मुझे, मैं एक बार लाइव आ गया हूँ, दोबारा नहीं आऊँगा मैं। एक ही बार बंदे को फेम देता हूँ, ठीक है ना, और वो मैं अच्छी तरह ही देता हूँ। ये तुझे आज दे रहा हूँ और ये तेरे किस्मत में जो है ना तेरे बहुत काम आएगा, ठीक है। तू इससे कुछ ना कुछ सीख जाएगा कि वीडियो कैसे बनाई जाती है, ठीक है, एक्सपोज कैसे किया जाता है। तू तो बहन के लोड़े खुद को खुद की वीडियो में एक्सपोज कर रहा है, तू ऐसा कोई पागल टट्टा है बहन का लोड़ा। मुझे हंसी आ रही है तेरा एक्सपोज बनाते हुए भी, ठीक है। चुदे हुए टट्टे का मैं क्या एक्सपोज बनाऊँ जो खुद को खुद की वीडियो में ही चोद रहा है। ये देखो खुद ही बता रहा है, सारा कुछ मेंशन कर रहा है, ठीक है ना। ऐसा कोई अजीब पागल टट्टा है बहन का लोड़ा। पूरा टीपी दौड़ा के चुनूंगा, नहीं करेगा। हमारे ही हेटर जाके इसको अपने नंबर ऐड करवा रहे हैं उधर से, ठीक है, और ये बोलता है कि ये इनके नंबर हैं। धत तेरी बहन की चोट। एक ही ऐड हो पाएगा। कोई प्रूफ है, मैं खुद बोल, कोई प्रूफ है तेरे पास कि ये जो है ना हमारा दोस्त है, ठीक है ना। हमने इसको भेजा है तेरे पास ये करने के लिए वो करने के लिए, ये जाके ऐड करवा ये करवा। बहन का लोड़ा ना होता गांडू। अब ये ऐड हो पाएगा, ठीक है।
हवाबाजी खूब करे। अच्छा वो इसको बता भी रहा है इधर, ये देखो। अबे यार वो आसिम का दोस्त, आसिम के दोस्त का था, उसकी माँ को लन दूँ, रंडी का बच्चा क्रेडिट आसिम को दे दिया। अब जो है ना आप लोग इधर चेक करो, ठीक है ना, कुंडीरा लाई, आप लोग इधर चेक करो। वो इसको बता भी रहा है, एक बात भी क्लियर कर रहा है कि वो जो है ना आसिम के दोस्त का मैं सर्वर यूज़ कर रहा था। ठीक है ना। वो इसको ये देखो, इधर इधर फिर से ये एक्सपोज हो गया रंडी का बच्चा, ठीक है ना। इससे इधर से भी क्लियर हो गया कि वो अगला बंदा खुद भीख पे बैठा हुआ है, ठीक है ना। उल्टा ये उसको ऐड कर रहा है, भाई तेरे साथ कुछ भी हो सकता है। रंडी के बच्चे या तो उसको अपना सर्वर देता पहले, ठीक है ना, उसके बाद उससे उसका नंबर रन करवाता, तो फिर चलो तू शायद बच भी जाता, ठीक है। इधर से तो तेरी माँ को लाने घुसा है और अच्छी तरह ही घुसा है, ठीक है ना। अब तू रोता रहे जितना मर्जी रो, तुझे इंसाफ नहीं मिलना। मैं तो उस चैट को भी लेफ्ट कर आया हूँ, ठीक है ना। शायद मेरा दूसरा नंबर तो चल रहा है जो काशी के पास है, ठीक है ना।